नमस्कार मित्रों। आज अपने समय के महत्वपूर्ण कवि और एक सशक्त हस्ताक्षर महाकवि पाश का जन्म दिवस है, जन्म जयंती है। उनको याद करते हुए मैं उनकी एक कविता पढ़ रहा हूँ। मैं अब विदा लेता हूँ। मैं अब विदा लेता हूँ मेरी दोस्त, मैं अब विदा लेता हूँ। मैंने एक कविता लिखनी चाहिए थी, सारी उम्र जिसे तुम पढ़ती रह सकती। उस कविता में महकते हुए धनिये का जिक्र होना था, ईख की सरसराहट का जिक्र होना था। उस कविता में वृक्षों से चूती ओस और बाल्टी में चोए दूध पर गाती झाग का जिक्र होना था। और जो भी कुछ मैंने तुम्हारे जिस्म में देखा था, उस सब कुछ का जिक्र होना था। उस कविता में मेरे हाथों की सख्ती को मुस्कराना था, मेरी जांघों की मछलियों ने तैरना था, और मेरी छाती के बालों के नरम शाल में से स्निग्धता की लपटें उठनी थीं। उस कविता में तेरे लिए, मेरे लिए और जिंदगी के सभी रिश्तों के लिए बहुत कुछ होना था मेरी दोस्त। लेकिन बहुत ही बेस्वाद है दुनिया के सुलझे हुए नक्शे से निपटना, और यदि मैं लिख भी लेता शगुनों से भरी वह कविता, तो उसे वैसे ही दम तोड़ देना था, तुम्हें और मुझे छाती पर बिलखते छोड़कर मेरी दोस्त। कविता बहुत ही निःशक्त हो गई है, जबकि हथियारों के नाखून बुरी तरह बढ़ा रहे हैं। और अब हर तरह की कविता से पहले हथियारों से युद्ध करना ज़रूरी हो गया है। युद्ध में हर चीज़ को बहुत आसानी से समझ लिया जाता है, अपना या दुश्मन का नाम लिखने की तरह। और इस स्थिति में मेरे चुंबन के लिए बढ़े होठों की गोलाई को धरती के आकार की उपमा देना, या तेरी कमर के लहरने की समुद्र के सांस लेने से तुलना करना बड़ा मजाक सा लगना था। सो मैंने ऐसा कुछ नहीं किया, तुम्हें मेरे आंगन में मेरा बच्चा खिला सकने की तुम्हारी ख्वाहिश को और युद्ध के समूचेपन को एक ही कतार में खड़ा करना मेरे लिए संभव नहीं हुआ। और अब मैं विदा लेता हूँ मेरी दोस्त। हम याद रखेंगे कि दिन में लुहार की भट्ठी की तरह तपने वाले अपने गाँव के टीले रात की फूलों की तरह महक उठते हैं, और चांदनी में पगे हुए डोक के ढेरों पर लेटकर स्वर्ग को गाली देना बहुत संगीतमय होता है। हाँ, यह हमें याद रखना होगा, क्योंकि जब दिल की जेबों में कुछ नहीं होता, याद करना बहुत ही अच्छा लगता है। मैं इस विदाई के पल शुक्रिया करना चाहता हूँ उन सभी हसीन चीज़ों का जो हमारे मिलन पर तंबू की तरह तनती रहीं, और उन आम जगहों का जो हमारे मिलने से हसीन हो गईं। मैं शुक्रिया करता हूँ अपने सिर पर ठहर जाने वाली तेरी तरह हल्की और गीतों भरी हवा का, जो मेरा दिल लगाए रखती थी तेरे इंतज़ार में। रास्ते पर उगे हुए रेशमी घास का, जो तुम्हारी लरजती चाल के सामने हमेशा बिछ जाता था। टीडों से उतरी कपास का, जिसने कभी भी कोई उज्र नहीं किया और हमेशा मुस्कुराकर हमारे लिए सेज बन गई। गन्नों पर तैनात पिद्दियों का, जिन्होंने आने जाने वालों की भनक रखी। जवान हुए गेहूं की बल्लियों का, जो हमें बैठे हुए न सही लेटे हुए तो ढकती रहीं। मैं शुक्रगुजार हूँ सरसों के नन्हे फूलों का, जिन्होंने कई बार मुझे अवसर दिया तेरे केशों से पराग केसर झाड़ने का। मैं आदमी हूँ, बहुत कुछ छोटा छोटा जोड़ कर बना हूँ। और उन सभी चीज़ों के लिए शुक्रिया, और उन सभी चीज़ों के लिए जिन्होंने मुझे बिखर जाने से बचाए रखा। मेरे पास बहुत शुक्राना है। मैं शुक्रिया करना चाहता हूँ। प्यार करना बहुत ही सहज है, जैसे कि जुल्म को झेलते हुए खुद को लड़ाई के लिए तैयार करना, या जैसे गुप्तवास में लगी गोली से किसी गुफा में पड़ा रहकर जख्म के भरने के दिन की कोई कल्पना करे। प्यार करना और लड़ सकना, जीने पर ईमान ले आना मेरी दोस्त, यही होता है। धूप की तरह धरती पर खिल जाना और फिर आलिंगन में सिमट जाना, बारूद की तरह भड़क उठना और चारों दिशाओं में गूंज जाना, जीने का यही सलीका होता है। प्यार करना और जीना उन्हें कभी ना आएगा जिन्हें जिंदगी ने बनिया बना दिया। जिस्म का रिश्ता समझ सकना, खुशी और नफरत में कभी भी लकीर न खींचना, जिंदगी के फैले हुए आकार पर फिदा होना, सहम को चीर कर मिलना और विदा होना,
बड़ा शूरवीरता का काम होता है मेरी दोस्त। मैं अब विदा लेता हूँ। तुम भूल जाना मैंने तुम्हें किस तरह पलकों के भीतर पाल कर जवान किया, कि मेरी नज़रों ने क्या कुछ नहीं किया तेरे नक्शों की धार बांधने में, कि मेरे चुंबनों ने कितना खूबसूरत बना दिया तुम्हारा चेहरा, कि मेरे आलिंगनों ने तुम्हारा मोम जैसा शरीर कैसे सांचे में ढाला। तुम यह सभी कुछ भूल जाना मेरी दोस्त, सिवाय इसके कि मुझे जीने की बहुत लोच थी, कि मैं गले तक ज़िंदगी में डूबना चाहता था। मेरे भी हिस्से का जी लेना मेरी दोस्त, मेरे भी हिस्से का जी लेना। बहुत शुक्रिया।